बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं नुमान दानिश। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लाला जी होंडा सर्विस। दोस्तों, सन 2024 मॉडल होंडा सिटी, इसकी टैमिक चैन की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी। तो इसका तरीक़ाकार ये है कि आप बोल्ट खोलें, इसकी हवा को ख़ारिज करें। हवा ख़ारिज करने के बाद आप बोल्ट को टाइट करें। आपकी गाड़ी की टैमिक चैन की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि यहाँ से आप देख रहे हैं हवा नज़र आ रही है आपको। हवा ख़त्म करने के बाद, बोल्ट को टाइट करने के बाद, आपकी गाड़ी की टैमिक चैन की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसमें टैमिक चैन चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह हाफ़िज़, दुआ में याद रखिए।